अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह पाक ने बारिश के पानी में शिफा रखी है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर कोई इंसान बारिश के पानी पर 27 मरतबा सूरह कौसर पढ़कर पी ले, अगर वो शख्स बे औलाद है तो अल्लाह पाक उसे औलाद नसीब करेंगे। और अगर किसी इंसान पर काला जादू, नज़र, तावीज़ या फिर कोई बंदिश है तो वो इंसान बारिश के पानी पर एक मरतबा सूरह जिन, सूरह नास और सूरह फलक पढ़कर दम करके पी